प्रेशर स्विच कनेक्शन, बैटरी कनेक्शन, सिस्टम ऑन, टेस्ट, ट्यूब यहाँ से गया हुआ है, कॉन्डूट किया है यहाँ पे ग्राइंड करके, ट्यूब कैसे गया हुआ है, यहाँ से ट्यूब निकला है, इसमें क्या है, फिर यहाँ से ट्यूब निकला है, इसमें क्या है, इधर पे आपका एनआर भी लगा है, इसमें प्रेशर है ऑलरेडी। कनेक्शन ये लोग बोल रहे हैं बाद में देंगे।